भाई बंदा छुट्टे कराने गया था लेकिन उल्टा ही हो गया यार, तुम खुद देखो। मांग। ला भाई 200 रुपए खुले देना। तुरे फिर आ गया तू, तेरे को बोला ना खुलने नहीं है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अब दे खुल 40 अब रुपए और देखना दे। भाई। अरे किस बात के 40 रुपए की तो चॉकलेट है, 160 रुपए वापस दे। 240 की है मेरे भाई।